कहाँ है जमुना मैया आ गई क्यों फोन पे? जी ये पानी होने लगा है भाई। आप बस मुझे खुद भी ऐसी खतरनाक लगती है ऐसे गाड़ी चलती है और जाओ तो हाँ सर नमस्ते। जब आ रहा हूँ बनारस से इसके यमुना स्टेशन से हूँ तो हाँ 1-1.5 घंटा लगेगा ये पहुँचने में। जी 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 ठीक है जी 3 घंटा पहुँच रहा हूँ मैं कर दूँगा। ओ भैया काचा ही भैया नींद आ रही है। लगाओ बढ़िया लगा दो।